हेलो बच्चों, आज हम देखेंगे 20 चॉकलेट्स के नाम। ये है फ्यूज चॉकलेट, इसे हिंदी में फ्यूज चॉकलेट कहते हैं। ये क्रंची और क्रीमी का परफेक्ट मिक्स होता है। ये हाई फ्यूज चॉकलेट। देखो बच्चों, ये है डायरी मिल्क चॉकलेट। डायरी मिल्क चॉकलेट को हिंदी में डायरी मिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट मिठास और प्यार का सिंबल है। ये है डेयरी मिल्क चॉकलेट। ये है 5 स्टार चॉकलेट। 5 स्टार चॉकलेट को हिंदी में 5 स्टार चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट इतनी चिवी होती है कि खाते ही मन खुश हो जाता है। 5 स्टार चॉकलेट। बच्चों, ये है पर्क चॉकलेट। पर्क चॉकलेट को हिंदी में पर्क चॉकलेट कहते हैं। पर्क चॉकलेट लाइट, क्रिस्पी और मस्त फन वाली होती है। ये है पर्क चॉकलेट। ये है किटकैट चॉकलेट। किटकैट चॉकलेट को हिंदी में किटकैट चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट का क्रिस्पी वेफर ब्रेक टाइम को स्पेशल बना देता है। ये है किटकैट चॉकलेट। बच्चों, ये है गैलेक्सी चॉकलेट। गैलेक्सी चॉकलेट को हिंदी में गैलेक्सी चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट इतनी स्मूथ होती है कि मुंह में घुल जाती है। गैलेक्सी चॉकलेट। बच्चों, ये है बारवन चॉकलेट। बारवन चॉकलेट को हिंदी में बारवन चॉकलेट कहते हैं। बारवन चॉकलेट रिच टेस्ट और क्रीमी फील देती है। बच्चों, ये है मिल्की बार चॉकलेट। मिल्की बार चॉकलेट को हिंदी में मिल्की बार चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट सफेद और दूध जैसी मिठास वाली होती है। बच्चों, ये है डायरी मिल्क सिल्क चॉकलेट। इसे हिंदी में डायरी मिल्क सिल्क चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट एक्स्ट्रा स्मूथ और रॉयल टेस्ट देती है। ये है डेयरी मिल्क सिल्क चॉकलेट। बच्चों, ये है फेरो रोचर। इसे हिंदी में फेरो रोशर कहते हैं। फेरो रोशर चॉकलेट प्रीमियम गिफ्ट और क्लासी टेस्ट के लिए फेमस है। ये हाई फेरेरो रोशे। बच्चों, ये है मार्स चॉकलेट। मार्स चॉकलेट को हिंदी में मार्स चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट एनर्जी और चॉकलेट का जबरदस्त कॉम्बो है। ये है मार्स चॉकलेट। बच्चों, ये है बाउंटी चॉकलेट। बाउंटी चॉकलेट को हिंदी में बाउंटी चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट कोकोनट और चॉकलेट का स्वीट मैजिक होती है। ये है बाउंटी चॉकलेट। देखो बच्चों, ये है टोब्लेरोन। टोब्लेरोन को हिंदी में टोब्लेरोन चॉकलेट कहते हैं। टोब्लेरोन चॉकलेट अपनी ट्रायंगल शेप और यूनिक टेस्ट के लिए मशहूर है। ये है टोब्लेरोन चॉकलेट। बच्चों, ये है क्रंच चॉकलेट। क्रंच चॉकलेट को हिंदी में क्रंच चॉकलेट कहते हैं। क्रंच चॉकलेट क्रिस्पी राइस के साथ चॉकलेट का मजेदार टेस्ट देती है। ये है क्रंच चॉकलेट। बच्चों, ये है स्निकर्स। स्निकर्स को हिंदी में स्निकर्स कहते हैं। स्निकर्स चॉकलेट भूख को शांत करने वाली चॉकलेट है। ये है मंच चॉकलेट। मंच चॉकलेट को हिंदी में मंच चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट क्रिस्पी बाइट और चॉकलेट का फुल फन देती है। ये है मंच चॉकलेट। ये है जेम्स। जेम्स को हिंदी में जेम्स कहते हैं। जेम्स रंग बिरंगी छोटी चॉकलेट्स बच्चों की फेवरेट होती है। ये है जेम्स। ये है किंडर जॉय। किंडर जॉय को हिंदी में किंडर जॉय कहते हैं। किंडर जॉय चॉकलेट सरप्राइज के साथ डबल खुशी देती है। ये है काइंडर जॉय। ये है M&M's। M&M's चॉकलेट को हिंदी में M&M's चॉकलेट कहते हैं। ये चॉकलेट कलरफुल शेल के साथ यम्मी चॉकलेट होती है। ये है M&M। ये है अमूल चॉकलेट। अमूल चॉकलेट को हिंदी में अमूल चॉकलेट कहते हैं। अमूल चॉकलेट देसी स्वाद और भरोसे का नाम है।
ये है अमूल चॉकलेट। बच्चों, ऐसे ही मजेदार वीडियो के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करना।